Okay, so after completing all the lymphoid neoplasms, now we will do the myeloid neoplasms. As in the start, we have classified the neoplastic classification of the WBCs and RBCs, all the blood neoplastic proliferations into lymphoid neoplasia, myeloid neoplasia, and histocytic neoplasia. And we are done with the lymphoid neoplasias, all the non-Hodgkin and Hodgkin lymphomas. Now we'll do the myeloid neoplasias. Okay, so myeloid neoplasias involve the three subclasses: chronic myeloproliferative disorders, myelodysplastic syndrome, and acute myeloblastic leukemia, which is called AML. Okay, so here now we are going to discuss the acute myeloblastic leukemia, that is AML. Acute myeloblastic leukemia is actually most common leukemia in children, most common acute leukemia in children. Okay, so the pathogenesis of myeloid neoplasms is best understood in the context of normal hematopoiesis. How the normal hematopoiesis occur, how the blood cells are formed normally, okay, which involves a hierarchy of hematopoietic stem cells, committed progenitors, and more differentiated elements. As we know that hematopoietic CD34 positive stem cells divide into the two lineages, myeloid stem cell and lymphoid stem cell. Then myeloid stem cell differentiate into an erythroblast, which is undifferentiated RBC or immature RBC, which lead to the mature RBC formation. Then myeloblast lead to the differentiation and maturation of neutrophil, eosinophil, basophils, the granulocytes, okay, WBCs, which are granulocytes. Then monoblast will differentiate into monocytes, then macrophages, then megakaryocytes, the platelets. तो एक्चुअली जो हम माइलोइड न्यूप्लेजियाज पढ़ रहे हैं जिसमें हम अक्यूट माइलोब्लास्टिक ल्यूकेमिया, व्हेन एवर द टर्म अक्यूट कम्स यू हैव टू रिमेंबर दैट द न्यूप्लास्टिक प्रोलिफरेशन अकरिंग एट द इमेच्योर लेवल ऑफ द ब्लास्ट सेल्स. ठीक है, तो ये जो माइलोइड स्टेम सेल है, दिस एक्चुअली लीड टू द म्यूटेशंस एंड जेनेटिक ऑल्टरेशंस इट दिस लेवल. द माइलोइड स्टेम सेल इज न्यूप्लास्टिकली प्रोलिफरेटिंग एंड प्रोड्यूसिंग एरिथ्रोब्लास्ट, माइलोब्लास्ट, मोनोब्लास्ट, मेकेरियोब्लास्ट. ठीक है, और अक्यूट माइलोब्लास्टिक ल्यूकेमिया इज एक्चुअली कैन बी फर्दर सब क्लासिफाइड अकॉर्डिंग टू वट सेल लाइन इज न्यूप्लास्टिकली प्रोलिफरेटिंग. Okay, which out of which most common is the myeloblast proliferation, or usme bhi hamare paas neutrophils ke most important neoplastic proliferation hai, and we'll discuss that only in here. Theek hai, to actually these highlighted ones are neoplastically proliferating. In particular, both the myelodysplastic syndromes and myeloproliferative disorders often transform into the acute myeloblastic leukemia. इसलिए ये जो तीन टर्म्स हैं, कभी कभी ये बहुत ज़्यादा ब्लर, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाती हैं, बिकॉज दे आर इंटर रिलेटेड विद ईच अदर. समटाइम्स वन ट्रांसफॉर्म टू द अदर एंड दी वन ट्रांसफॉर्म टू द नेक्स्ट, तो इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा मिक्सअप हो जाते हैं. तो माइलो प्रोलिफरेटिव एंड माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम्स विल डिस्कस लेटर इंशाल्लाह. सो एक्चुअली दीज कैन बी ट्रांसफॉर्म इन टू द अक्यूट माइलोइड ल्यूकेमिया. सो अक्यूट माइलोइड ल्यूकेमिया इज a tumor of hematopoietic progenitors, jaise ki humne dekha, caused by acquired oncogenic mutation that impede differentiation and leading to the accumulation of immature myeloid blast in the bone marrow. Isme myeloblast hamare paas accumulate hona shuru ho jate hain more than 20%, and we know that in the chronic ones we have less than 20% of the blast, in the acute ones we have more than 20% of blast accumulation. Theek hai na, the arrest in the myeloid development lead to the marrow failure and complications related to anemia, thrombocytopenia and neutropenia. So this is somewhat very confusing, and we'll discuss it. Theek hai, ab isme hamare paas actually hai kya कि अक्यूट माइलोब्लास्टिक ल्यूकेमिया को तीन अलग अलग कैटेगरीज के बेस पर डिवाइड किया है. ठीक है ना, सबसे पहले जो उसकी उसको जब कैटेगराइज किया गया है ऑन द बेसिस ऑफ इट्स जेनेटिक एबरेशंस, द फर्स्ट वन,
okay, on the basis of genetic aberration is classified like AML with the translocations of 821 or 22 Q22, okay, on the basis of at what chromosome it's actually translocation or chromosomal aberrations or mutations are occurring, us base pe divide kiya hai. So acute myeloblastic leukemia with this translocation and acute myeloblastic leukemia with this translocation is tarah unko classify kiya hai. जिसमें जो 821 ट्रांसफर्केशन है दैट इज़ उसकी जो प्रोग्नोसिस है वो बहुत गुड है, ठीक है ना, अच्छी प्रोग्नोसिस है. और उसमें हमारे पास जो जीन म्यूटेशन वी विल डिस्कस इट लेटर ऑन. एंड देन वी हैव AML विद इन्वर्जन ऑफ 16 क्रोमोसोम, ठीक है, AML विद द ट्रांसफर्केशन ऑफ 15-17 एंड AML विद ट्रांसफर्केशन ऑफ 11 अ डाइवर्स MLL, ये सब हम डिस्कस करेंगे इन द पैथोजेनेसिस, ठीक है. ये दिस इज द क्लासिफिकेशन हाउ द एक्चुअली AML इज सेल्फ क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ जेनेटिक एबरेशंस, देन ऑन द बेसिस ऑफ द लाइक माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम लाइक फीचर्स की बेस पर भी उनको क्लासिफाई किया है विद प्रायर माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम, अगर माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम से पहले है ये फीचर्स, विद मल्टीलिनियज डिस्प्लेशिया उसके साथ साथ कौन से फीचर्स हैं, एंड AML विद माइलोडिस्प्लास्टिक लाइक साइटोजेनेटिक एबरेशन, अगर उसकी तरह ही उनके सेल्स में माइलोब्लास्ट में एबरेशन आ गए, जो एबरेशन या जो म्यूटेशन हमारे माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम के अंदर हैं, ठीक है, उनके बेस पर उनको हमने तीन कैटेगरीज में फिर से डिवाइड किया है. देन द थर्ड कैटेगरी इज द वेस्ट बास्केट ग्रुप, ठीक है, जिसमें हमारे पास कुछ भी आ जाता है. लाइक द थर्ड वी हैव AML द थेरेपी रिलेटेड, जो भी हम थेरेपी देते हैं लाइक कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी समटाइम दैट लीड टू द म्यूटेशन ऑल्सो, तो उस म्यूटेशन के बेस पे भी हमारे पास जो माइलोइड ल्यूकीमिया डेवलप हो जाए उसको हमने इस कैटेगरी में डाल दिया. दैट इज उसके बाद उसकी जो है बहुत ही बुरी प्रोग्नोसिस, दैट हैज़ वेरी पुअर प्रोग्नोसिस, ठीक है. देन फिफ्थ वी हैव अनस्पेसिफाइड और बास्केट वेस्ट, उसे हम कहते हैं बास्केट वेस्ट, वेस्ट बास्केट कैटेगरी, जिसमें हमारे पास है AML मिनिमली डिफ्रेंशिएटेड, इसको हम अलग से करेंगे. दैट इज स्पेसिफाइड, स्पेसिफिकली हमने उसके डिफ्रेंसीशन के बेस पे किस तरह उसको क्लासीफाई किया है. जैसे कि मैंने कहा कि AML कैन बी ऑफ ग्रेन्युलोसाइट्स, उसको हम माइलोसाइट कहते हैं, AML ऑफ एरिथ्रोइड मैचुरेशन, AML ऑफ मेगाकैरियोइड मैचुरेशन, ठीक है, जो भी जो सेल्स हमारे माइलोब्लास्ट से या माइलोइड स्टेम सेल से डिफ्रेंशिएट हो रहे हैं उन सब की डिफ्रेंसिएशन हम इसमें डिस्कस करेंगे. आई होप दिस टेबल इज समवॉट क्लियर नाउ एंड ऑल द अदर कंटेंट विल डिस्कस लेटर ऑन. ओके, सो फ्रेंच अमेरिकन ब्रिटिश फैब क्लासिफिकेशन ऑफ AML, ठीक है, जो लास्ट क्लासिफिकेशन हमने देखा उसको हम डिटेल में यहाँ कर रहे हैं, हैज़ क्लासिफाइड इट इनटू द 7 कैटेगरीज और वी कैन से 8 कैटेगरीज, ठीक है, M0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7. फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो दैट इन द माइलोब्लास्ट लाइक न्यूट्रोफिल्स, obviously neutrophil, eosinophil, basophils all have their own function in the in immunity, ठीक है ना, immune system में उनका अपना एक function है. neutrophils, eosinophils that kill the parasites or eosinophil allergies में भी हैं, parasites में हैं, basophils are related to some chronic infections or inflammation, neutrophils with the bacterial infection and all that, तो उनके पास कुछ ऐसे ही mechanisms होंगे by which or through which they fight the infection, ठीक है. Those mechanisms are related with the certain types of chemicals, obviously cytokines, chemicals, mediators, enzymes. For example, we have myeloperoxidase enzyme that is inside the neutrophils and that leads to the aggregation and granules which we can see as और rods. जिसे हम और rods कहते हैं, तो वो granules के form में होते हैं, ठीक है. So और rods are those related to the enzyme myeloperoxidase, ठीक है. M0 अगर हम क्लास कह रहे हैं दैट इज़ मिनिमली डिफ्रेंशिएटेड AML, जिसमें हमें नहीं पता चल रहा कि कौन सी क्लास हाईली प्रोलिफरेट कर रही है, ठीक है, उसमें माइलोब्लास्ट हमारे पास होंगे दैट इज़ हाई, देर आर पुअरली डिफ्रेंशिएटेड सेल्स आर हाईली प्रोलिफरेटिंग, जिसमें हमें फीचर्स क्या मिलेंगे, देर आर नो ऑल रॉड्स. देन M1 दैट इज़ AML विदाउट डिफ्रेंशिएशन, ठीक है, उसमें भी हमारे पास रेयर ही ऑल रॉड्स मिलेंगे. देन M2 दैट इज़ AML विद मैच्योरेशन, ठीक है, कुछ हमारे पास सेल्स मैच्योर हो रहे हैं,
ये हमारे पास M1 टाइप इज द M2 टाइप इज एक्चुअली द मोस्ट कॉमन टाइप. 30-40% ऑफ केसेज आर M2 टाइप. ऑल रॉड्स आर प्रेजेंट एंड द ट्रांसलोकेशन रिलेटेड टू दिस इज द 821 क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन. ठीक है, ये ट्रांसलोकेशन की पैथोजेनेसिस क्या है विल डिटेल में हम इसे डिस्कस करेंगे. देन वी हैव M3 में क्या है, अक्यूट प्रोमायोसाइटिक ल्यूकीमिया. ऑल रॉड्स आर प्रेजेंट T50 ट्रांसलोकेशन है, 15-17 ट्रांसलोकेशन एंड इट इज़ रिलेटेड विद द DIC डिसेमिनेटेड इंट्रावास्कुलर कोगुलेशन एंड प्रेजेंट द फाइंडिंग्स आर क्लिनिकल सिम्टम्स एंड फाइंडिंग्स आर ब्लीडिंग डायथियासिस अकर. M4 अक्यूट माइलो मोनोसाइटिक. ऑल रॉड्स आर अनकॉमन. ठीक है, ऑल रॉड्स हम कहाँ मिली, प्रोमायलोसाइटिक. इन प्रोमायलोसाइटिक वी नो दैट द प्रोमायलोसाइट वी हैव न्यूट्रोफिल एजोफिल एंड बेसोफिल एंड मोस्ट कॉमनली न्यूट्रोफिल. द न्यूट्रोफिल्स हैव माइलोपरोक्सीडेज विच कॉजेज द ग्रैन्युलेशन एंड फॉर्मेशन ऑफ द ऑल रॉड्स. देन अक्यूट माइलोमोनोसाइटिक ऑल रॉड्स आर अनकॉमन एंड इन्वर्जन ऑफ 16 क्रोमोसोम विच हैविंग बेटर प्रोग्नोसिस. बेटर प्रोग्नोसिस हमने क्या क्या पढ़ी थी, एक तो ये इन्वर्जन 16 एंड 15-17. ठीक, 821 have better prognosis and the 16 inversion. Then M5 which is called acute monocytic. Monocytes proliferate ho rahe hain, all rods are absent, gum infiltration and organomegaly like lymph adenopathy is there. Then we have M6 which is acute erythroleukemia. Erythroleukemia yani erythrocytes or RBC or erythroblasts are actually highly proliferating. Then bizarre multinucleated erythroblasts are there and myeloblasts present. ठीक है, M7 acute megakaryocytic. Myelofibrosis in the bone marrow. Increased incidence in the Down syndrome. It is associated with the Down syndrome in children less than 3 years. Okay, now comes to the overall morphology of AML. ठीक है, not the subclass, the overall hum jo bhi pathogenesis padhenge that it relates to the overall acute myeloblastic leukemia. So morphology ki agar baat ki jaye, so the diagnosis of the AML is based on presence of at least 20% myeloblast in the bone marrow. Hame 20% myeloblast agar bone marrow mein mile then that is acute myeloid leukemia. Theek hai, if 20% lymphoblasts are there then acute lymphoblastic leukemia obviously. If less than 20% that may be chronic lymphoblastic leukemia. Okay, now cytoplasm often contains fine peroxidase positive azoropheric granules which are form all rods. Distinctive needle like azoropheric granules are present in many cases. They are particularly numerous with the AML with the translocation 15-17, that is acute promyelocytic leukemia, because myeloperoxidase or peroxidase enzyme is present in the neutrophils, which is M3. These are acute promyelocytic leukemia. Neutrophils showing all rods in the cytoplasm. Monoblasts have folded or lobulated nuclei, lack all rods and are non-specific esterase positive. उनमें हमारे पास esterase enzyme is present, so they are esterase positive monocytes. ठीक है, and present as monoblasts. Megakaryocytic differentiation, which is often accompanied by marrow fibrosis caused by the release of ब्रोजेनिक साइटोकाइंस. तो मेगा कैरियोसाइट्स में हमारे पास क्यों फाइब्रोसिस है बोन मैरो, बिकॉज ऑफ द रिलीज ऑफ सर्टेन ग्रोथ फैक्टर्स विच अट्रैक्ट द फाइब्रोब्लास्ट एंड लीड टू द फाइब्रोसिस. ओकेजनली द ब्लास्ट आर इंटायरली एब्सेंट फ्रॉम द ब्लड एंड दिस फेज इज कॉल्ड ए ल्यूकेमिक ल्यूकीमिया. इम्यूनोफिनोटाइप में हमें क्या मिलेंगे, अच्छा अब हमें इम्यूनोफिनोटाइप में हम करते क्या हैं, फ्लो साइटोमेट्री करते हैं जिसमें हम चेक करते हैं विच सीडी मार्कर्स आर प्रेजेंट. सो हाउ व्हाट आर द सीडी मार्कर्स फॉर द माइलोब्लास्ट. माइलोब्लास्ट में जो मार्कर्स हैं दैट आर सीडी 33, 34 एंड 15. 33 इज प्रेजेंट इन द इमेच्योर स्टेम सेल एंड 34 समवट मेच्योर एंड 15 इज प्रेजेंट इन द मोर मेच्योर माइलोइड सेल्स. Cytogenetics. So what happened at the cellular level in the acute myeloblastic leukemia? इसमें हम दो चीज़ें करते हैं, एक तो ये है कि न्यूक्लियस में कोई क्रोमोसोमल म्यूटेशन है, देर इज aberrations, और मे बी दिस aberration इज फॉलोड बाय सम एनी अदर क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन और एनी सम अदर एटियोलॉजी. ठीक है, सबसे पहले कैरियोटाइप म्यूटेशन देख लेते हैं. 50-70% अगर हम उसे नॉर्मल लैब फाइंडिंग में देख रहे हैं, 90% अगर हम हाई रेजोल्यूशन में उसे देख रहे हैं, तो 90% आर कैरियोटाइप म्यूटेशन. क्रोमोसोमल एबरेशंस हमें मिलती हैं इन यंगर एडल्ट्स आर बैलेंस्ड क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशंस लाइक
ट्रांसलोकेशन 821, इन्वर्जन 16 एंड ट्रांसलोकेशन 15-17. ये तीनों ट्रांसलोकेशन एक्यूट माइलोब्लास्टिक ल्यूकेमिया में कॉमन है एंड दो 16 एंड 821 ट्रांसलोकेशन, इन्वर्जन 16 एंड ट्रांसलोकेशन 15-17, आउट ऑफ विच 821 ट्रांसलोकेशन एंड क्रोमोसोम नंबर 16 इन्वर्जन आर हैविंग गुड प्रोग्नोसिस. नाउ देयर आर समटाइम्स द माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम की जो हम थेरेपी करते हैं लाइक कीमोथेरेपी, रेडिएशन थेरेपी, आफ्टर दैट देयर आर न्यू म्यूटेशन अराइजेस दैट कॉजेज द अक्यूट माइलोब्लास्टिक ल्यूकीमिया, लाइक जेनेटिक म्यूटेशन लाइक डिलीशन और क्रोमोसोमीज क्रोमोसोम 5 एंड 7. But exception is seen the treat after the treatment of topoisomerase 2 inhibitor. Iske baad deletion ya monosomies nahi hui, translocation hui AML gene in the 11q23. Theek hai. Now what is molecular pathogenesis? Dharasal overall actually ho kya raha hai ki growth factors are altered and those growth factors which actually having the function for the differentiation and growth and maturation of the myeloid stem cells, that is inhibited. And the cells are myeloblasts and highly indifferentiated. जैसे कि ट्रांसलोकेशन 821 में यहाँ पे इन्वर्जन क्रोमोसोम नंबर 16 में क्या होता है कि डिस्टर्ब्स दी CBF1 अल्फा एंड CBF1 बीटा जीन्स. जीन्स हमारे पास म्यूटेट हो जाते हैं. CBF इज़ द कोर बाइंडिंग फैक्टर. ठीक है, ये हमारे पास जब ये म्यूटेशन इनकी हो जाती है दैट इनकोड्स अ म्यूटेटेड पॉलीपेप्टाइड और उसकी वजह से एक काइमेरिक म्यूटेटेड प्रोटीन सिंथिसाइज हो जाता है लाइक CBF1 अल्फा एंड बीटा दैट इंटरफेयर विद दिट्स नॉर्मल माइलोब्लास्ट मैचुरेशन. Normal myeloblast maturation is actually the it causes the differentiation of particular cell line that is disrupted and myeloblasts are highly undifferentiated. Now genes encode लेकिन देखा गया है कि अगर mice के अंदर ये lab में सिर्फ अगर इन जो chromosome translocation या फिर inversion है इसको डिस्टर्ब करके देखा गया तो ल्यूकीमिया हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल्स में डिफ्रेंसिएशन तो रुक गई बट दैट डज नॉट लीड टू ल्यूकीमिया. ठीक है ना, उसमें ल्यूकीमिया नहीं डेवलप हुआ. तो उसके बाद जब चेक किया गया देयर वर अदर जेनेटिक म्यूटेशंस इन द टायरोसिन काइनेसिस रिसेप्टर्स जिसके इन कॉम्बिनेशन विद दीज म्यूटेशंस कॉजेस ल्यूकीमिया. ठीक है, लाइक जीन इनकोडिंग टायरोसिन काइनेसिस FLT3-1, NPM, न्यूक्लियोफॉस्मिन CKIT, दीज आर ऑल टायरोसिन काइनेस रिसेप्टर जीन्स दैट आर ऑल्सो म्यूटेटेड अलॉन्ग विद द क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन टू कॉज ल्यूकीमिया. नाउ इफ वी डिस्कस द M3 दैट इज प्रो माइलोसाइटिक ल्यूकीमिया जिसमें क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन 15-17 है दैट क्रिएट अ फ्यूजन जीन. फ्यूजन जीन किसकी बनती है, रेटिनोइक एसिड रिसेप्टर पार्ट इज फ्यूज विद द PML प्रो माइलोसाइटिक ल्यूकेमिक प्रोटीन. ये दोनों जब फ्यूज हो जाते हैं दैट उसका जो फंक्शन होता है नॉर्मली दैट कॉजेज द ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर एक्टिवेशन और वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स एक्चुअली एक्टिवेट करते हैं ग्रोथ फैक्टर को दैट लीड टू द डिफरेंशिएशन ऑफ दैट सेल. लेकिन जब ये फ्यूज हो जाते हैं काइमेरिक फ्यूज्ड म्यूटेटेड प्रोटीन बन जाता है दैट लीड टू इंटरैक्शन विद द ट्रांसक्रिप्शन रिप्रेसर्स एंड इनहिबिट द गैलेनोसाइट मैचुरेशन. क्लिनिकल फाइंडिंग्स क्या मिलेंगे हमें AML में, एनीमिया, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया ड्यू टू बोन मैरो फेलियर एंड अनीमिया की वजह से मोस्ट कॉमन जो हमें फाइंडिंग्स मिलेंगे फीवर एंड फटीक एंड थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कॉजेज ब्लीडिंग लाइक फैटिक लीकमाइसिस एंड सिरोसल ब्लीडिंग इन द इंटरनल कैविटीज एब्डोमिनल कैविटीज सिरोसा लाइनिंग इज ब्लीडिंग. ठीक है, प्रोग्नोसिस 60% कंप्लीट क्योर जो पेशेंट्स होते हैं दैट कम्स विद द रेमिशन एंड 15-30% आफ्टर द 5 years ऑफ रेमिशन अकर. और जो क्रोमोसोम ट्रांसलोकेशंस 821 है या फिर इन्वर्जन ऑफ क्रोमोसोम 16 है दैट उन हैविंग गुड प्रोग्नोसिस. ठीक है, दीज टू म्यूटेशंस हैव गुड प्रोग्नोसिस ओवरऑल. अच्छा, ये जो प्रो माइलोसाइटिक ल्यूकीमिया है इसमें जो थ्योरी ये एक्सेप्ट हुई है दैट दिस ट्रांसलोकेशन लीड टू दिस म्यूटेशन एंड एंड द अरेस्ट इन द डिफरेंशिएशन पॉइंट एक्चुअली वॉज confirmed after the treatment. ठीक है, जब treat किया गया इन patients को with the ATRA that is all trans retinoic acid. ठीक है, then all trans retinoic acid जब उससे treat किया गया that binds the PML and retinoic acid receptor alpha protein
जो म्यूटेटेड थे, जो काइमेरिक फॉर्म बना रहे थे, कि उन दोनों के प्रोटीन के जो फ्यूजन है उसके साथ ये ड्रग बाइंड हुआ एंड लीड टू द प्रो माइलोसाइट्स डिफरेंशिएशन इन टू द न्यूट्रोफिल्स. और फिर एक तो दो दिन बाद ऑल द न्यूट्रोफिल्स व्हिच वर डिफरेंशिएटिंग वर डेड. ठीक है, मतलब कि उनकी नॉर्मल फेज में वो आ गए थे.